نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. اللهم ربنا زدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يا رب ہمیں سیدھا راستہ دکھا، اور سیدھی باتیں اور سیدھے راستے کی جو بھی احکامات ہیں ہمیں اس کی تباہ کرنے کی توفیق عطا کر، اور ہمیں باطل کا راستہ بھی سمجھ بوجھ عطا کر دے اس راستے کی، تاکہ ہم اس سے بچ سکیں اور اس سے بچنے کی ہمیں توفیق عطا کر. اللہم الہمنی رشدی واعذنی من شر نفسی. اللہم فقہنا فی الدین. آمین. ہم سورۃ نور کی آیت نمبر 40 آج دیکھیں گے. اس سے جو پہلی آیت تھی اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو پہلی آیت ہمیں آیت نور پڑھی، جو بڑی اس کی تلاوت بھی کی جاتی ہے، اور ماشاءاللہ سے اس کے اندر جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی خوبصورت باتیں بتائی ہیں ایک مومن کی زندگی کو ایکسپلین کیا ہے. یہ جانا ضروری ہے کہ ابھی ہم کافر کی زندگی کی ایگزامپلس کو دیکھ رہے ہیں، لیکن اس سے پہلے اللہ نے مومن کی زندگی کی مثال دی کہ کس طرح ایک مومن کی زندگی نور ہوتی ہے، ایک چراغ کی مانند، کہ اس چراغ میں جو تیل آتا ہے، اس وہ تیل جس درخت کا آتا ہے، اللہ نے اس درخت کی بھی صفت بیان کی. تو مومن کی زندگی کے اندر بھی جو اس کے پاس اخلاص ہوتا ہے بہت خوبصورت ہوتا ہے. اور اس سے ہم یہ اخذ ہم نے کیا کہ مومن، جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا نا، زیتون کے درخت کا، جو زیتون کا تیل ہوتا ہے، اور زیتون کا جو درخت ہوتا ہے وہ بالکل مڈ میں ہوتا ہے، نہ مشرق کی طرف ہوتا ہے نہ مغرب کی طرف، یعنی وہ مڈ میں، ادھر بھی نہیں ایک طرف، ادھر دائیں طرف بھی نہیں جھکتا، بائیں طرف بھی نہیں جھکتا. تو مومن کی زندگی کی مثال اس سے اس طرح سے ریلیٹ کی کہ مومن کی زندگی بھی ایسی ہوتی ہے، وہ سٹریٹ فارورڈ ہوتا ہے، صراط مستقیم پر. زندگی میں بہت مشکل حالات بھی آتے ہیں، بہت پریشانیاں بھی آتی ہیں، اس کے رستے میں رکاوٹیں آتی ہیں، شیطان اس کو ڈیموٹیویٹ کرتا ہے اور گناہوں کی طرف موٹیویٹ کرتا ہے، لیکن وہ نہ مشرق کی طرف جھکتا ہے نہ مغرب کی طرف، وہ بالکل سیدھا کھڑا رہتا ہے استقامت کے ساتھ، وہ بالکل ثابت قدم رہتا ہے، اور وہ اپنے ثابت قدمی کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعائیں بھی کرتا ہے. اللہم جیسے یا مصرف القلوب صرف قلبی علی دینک، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب. یہ ہے دین پر ثابت قدم رہنے کی کچھ دعائیں جو کہ آپ نے یاد کی ہیں. تو یہ آیت نور میں جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک مومن کی زندگی کو ایکسپلین کیا، اس کے بعد ایک کافر کی زندگی کو ایکسپلین کیا. پچھلی آیت میں ہم نے ایک مثال پڑھی تھی، وہ مثال کیا تھی کہ کافر کی زندگی ایسی ہوتی ہے کہ جیسے، اور اس کے اعمال ایسے ہوتے ہیں جیسے ایک چٹیل میدان ہے، اور اس میدان میں وہ اس دور سے اس کو لگتا ہے کہ یہ پانی کی لہریں ہیں، لیکن وہ کیا ہوتا ہے، ریت. جب آپ نے دیکھا کہ جب ریت ہو ہر جگہ پہ اور اس پر سورج کی شعائیں پڑنی ہوں، تو ریگستانی علاقوں میں دوپہر کے وقت جب سورج کی روشنی آتی ہے تو دور سے ایسا نظر آتا ہے جیسے پانی لہریں مار رہا، ٹھاٹے مار مار کے. تو اسے کہتے ہیں سراب، دھوکھا، جو نظر کا دھوکھا ہوتا ہے. بالکل ایگزیکٹ کافر کی زندگی ایسی ہوتی ہے. دو طرح کے کافر ہیں جو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جن کو بیان کیا. پہلا کون سا ہے، جو دھوکھے میں رہتا ہے، یعنی بڑے اچھے اچھے کام کرتا ہے، اس کا اللہ پہ ایمان تو نہیں ہوتا اور وہ مسلم بھی نہیں ہوتا، تو توحید نہیں ہوتی اس کے پاس،
क्योंकि जिसके पास तौहीद है उसका कोई भी अमल हो अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल इंशाल्लाह। क्योंकि अल्लाह ताला कहते हैं कि इन अल्लाह ला यगफिरु अय युशरका बिही व यगफिरु मा दून ज़ालिक लिमन यशा, कि अल्लाह शिर्क के अलावा कोई भी गुनाह माफ़ कर सकते हैं लेकिन शिर्क नहीं माफ़ कर सकता। अल्लाह ने ये हमें बिल्कुल क्लियर कट बात बता दी। अब चूंकि काफिर के पास तौहीद नहीं होती, वो अच्छे अमल करता है, वेलफेयर के बड़े काम करता है, उसका अखलाक भी बड़ा अच्छा है, सदका खैरात भी करता है, बड़ी अच्छी अच्छी जिसको हम अपनी जुबान में, मुसलमानों की जुबान में नेकियां कहते हैं ना, वो करता है। अब क्या होता है कि उसको लगता है उसका आखिरत पर यकीन होता है। कुछ काफिर ऐसे होते हैं जिनका आखिरत पर यकीन होता है, आखिरत पर उसका यकीन होता है तो वो समझता है कि मुझे आखिरत में इसका अजर मिलेगा। जब वो आखिरत में के सामने जाएगा तो वो करीब जाके देखेगा तो वो समझेगा ये तो रेत है जिसको मैं पानी समझ जाता, ये तो एक नजर का धोखा है, मुझे तो कुछ भी नहीं मिलने वाला, मेरा तो मुझे तो इसका अजर मिलना ही नहीं। क्योंकि अल्लाह सुब्हान तआला उसे कहेंगे अज़हब तुम तय्यिबातिकुम फी हयातिकुम दुनिया वस्तमतअतुम बिहा, सूरह अहकाफ आयत 20 में, कि तुम अपनी नेकियां अपनी दुनिया की जिंदगी में ले ले जा चुके हो, तुमने उनसे फायदा उठा लिया, आखिरत में तुम्हारा कोई हिस्सा नहीं। तो काफिर इंसान की नेकियों का बदला उसको दुनिया में मिल जाता है। इसलिए हम देखते हैं कि जो कुफार हैं अल्लाह ताला ने उनको बड़ा मालो दौलत और बड़ी ऐशोशत की जिंदगी उनको अता की होती है, और कोई जितना अल्लाह ताला के करीब होता है ना उसकी आजमाइशें उतनी ज्यादा होती हैं। उसकी रीजन ये है कि मोमिन के लिए आखिरत में बहुत कुछ है और काफिर के लिए दुनिया में बहुत कुछ है, उसके सारे अच्छे कामों का बदला उसको दुनिया में मिल जाता है। तो ये है पहली किस्म काफिर की, कि जो नेकियां करते हैं लेकिन उसकी नेकियां एक शराब है, उसको अजर क्यामत के दिन बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। अब दूसरी किस्म के जो काफिर होते हैं, अगर हम उसको देखें तो आज का मुसलमान वैसा है, वो जुल्मात में गिरे पड़े होते हैं। यानी ऐसे काफिर होते हैं जिन्हें आखरत की फिक्र ही नहीं होती, वो कोई भी अच्छा काम करते ही नहीं, वो सर से लेके पांव तक शहवात में, दुनिया की लज्जतों में गर्क होते हैं, लोगों पे जुल्म, ज्यादती, ख्वाहिश परस्ती, अल्लाह की नाफरमानी करते चले जाते हैं, उनके अंदर इंसानियत भी नहीं होती। इनकी मिसाल अल्लाह ताला ने बयान की कि इनके पास रोशनी की इतनी चमक भी नहीं होती कि इनको कोई चीज दूर से शराब नजर आए, यानी इनके पास इतनी रोशनी भी नहीं होती कि ये कोई हल्की फुल्की नेकी भी कर ले। ये लोग खालिस अंधेरों में तय बतय जुल्मात में बंद होते हैं, रोशनी की कोई भी शुआ इन तक नहीं पहुंचती। मिसाल क्या दी, औ या का जुलुमातिन का मानित, जुलुमातिन अंधेरों के, जुलुमातिन जो है वो जमा है, फी बहरीन फी समंदर में, बाहरीन फी में बाहरीन समंदर, लुज्जी असल में लुज्जुन था, और लुज्जुन का मतलब होता है बहुत गहरा और बहुत बड़ा और गहरा पानी। तो या जो है ना यहाँ पे नस्बत की है, तो यहाँ इसका मतलब होगा नहायत गहरा, नहायत गहरे समंदर में, यगशा हु डांप लेती है उसे, यगशा डांप लेती है हु उसे, मौजुन मौज, मिन से फौके ऊपर ही उसके, मिन फौके ही उसके ऊपर से, मौजुन एक और मौज, एक मौज डांप रही है और जिसके ऊपर एक और मौज है, सहाबन बादल, जिसके ऊपर एक बादल हो, जुलुमातुन कई अंधेरे हैं, बाजुहा बाज इनका, फौ का ऊपर है, वाजिन बाज के, इतना अंधेरा है, इतना अंधेरा है, इदा जब अखराजा वो निकालता है, इंसान अपनी आंखों के सबसे ज्यादा करीब किस चीज को कर सकते हैं, अपने हाथ को, तो इजा अखराजा जब वो निकाले, यादा हु यादा हाथ अपना, हु अपना, लम नहीं या कद वो करीब के, या रोहा वो देख सके हाथ, उस हाथ को। अच्छा हा क्यों आया हाथ के लिए, हु क्यों नहीं आया, या राहू आना चाहिए था, क्योंकि यदुन जो है उसके अंदर मोनस की कोई इलामत तो है नहीं,
तो हा जो है वो मोनस के लिए, हा जो प्रोनाउन है वो मोनस के लिए होता है ना, तो शाबाश फामुल कुरान के स्टूडेंट्स को पता होना चाहिए। यस, मोनस ही समाई है, क्योंकि जिस्म के जो दो दो अज़ा होते हैं ना, जैसे हाथ हैं, पाँव हैं, आंखें हैं, कान हैं, तो इनमें मोनस की कोई अलामत तो नहीं होती, लेकिन ये मोनस समाई है, पेयर्स जो होते हैं जिस्म के वो इसे जो दो दो हैं, इसलिए इसके लिए यहाँ पे प्रोनाउन हा इस्तेमाल हुआ, यानी मोनस। जैसे आप इंग्लिश में हर कहते हैं ना, हर, उसकी जगह पे अरबी में इस्तेमाल होता है हा, या रा हा, वो देख सके हा उसे, वमन, और वो जो लम नहीं, या जाल बनाया अल्लाहु अल्लाह ने, लहू उसके लिए, नूरन कोई नूर, फमा तो नहीं, लहू उसके लिए, मिन नूरिन कोई नूर। अब यहाँ पे दूसरी किस्म के काफिर की मिसाल है। मिसाल की वजाहत यह है कि गहरे पानियों वाले समंदर की गहराई जो है, पानी की मोटाई की वजह से बहुत ज्यादा तारीक होती है। अगर आप जदीद तहकीक को देखें और आप इस पे रिसर्च भी करें, तो समंदर की गहराई में एक हद तक के बाद रोशनी बिल्कुल भी नहीं अंदर जा सकती, उसका गुजर नहीं होता, अंदर बिल्कुल अंधेरा होता है। ये अल्लाह ने तब बता दिया, और आज जो इसको रिसर्च ने साबित भी किया। और फिर जब इस पर तय बतय मौजें हों, तो तरीकी और बढ़ जाती है, और जब इन मौजों के ऊपर बादल भी हो, तो तरीकी अपनी इंतहा को पहुंच जाती है। तो जो शख्स ऐसे समंदर की गहराई में होता है, वो तय बतय तारीकियों में होगा, इवन के अपने हाथ को भी वो नहीं देख सकेगा। अगर हम अंधेरे में हो ना रूम में, तो अपने हाथ को करीब ला कर थोड़ा सा फोकस करें, तो हमें अपने जिस्म के अज़ा नजर आने लगते हैं। जब फौरन से नहीं नजर आते, आहिस्ता आहिस्ता जब हम उस अंधेरे में रहते हैं, तो हमें ना चीजें थोड़ी थोड़ी नजर आने लगती हैं। लेकिन ऐसा बंदा जो इतनी तरीकी में होता है कि वो अपने हाथ को देखना चाहे ना, तो अपना हाथ भी नहीं देख सकता। हालांकि यह हाथ ऐसा है कि जिसको सबसे ज्यादा करीब से देखा जा सकता है। तो इस आयत में काफिर के अमल की ऐसे शख्स के साथ तशबीह दी है कि जो समंदर की तारीखियों में मौजूद है और अपने हाथ तक को नहीं देख सकता। तो यहाँ फरमाया, उबई बिन काब ने इसकी तफसीर इस तरह से भी की, कहते हैं कि काफिर पांच जुल्मतों में फिरता रहता है। उसका कलाम जुल्मत है, यानी वो जो बात करता है, तो उसकी बात के अंदर कोई अति बोलेगा, जब भी बात करेगा ऐसी बात होगी कि जो उसकी उसके बातिल राह पे होने की दलील हो, उसकी तारीकी जुल्मत है। फिर इसी तरह कहते हैं दूसरी जुल्मत, उसका अमल जुल्मत, जिसका कलाम जुल्मत है उसका अमल भी जुल्मत होगा, उसका अमल भी जुल्मत है, तारीक है उसके अमल से वाजी। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बात अच्छी नहीं करते, लेकिन कभी कभी उनसे कोई अच्छा काम हो ही जाता है, लेकिन ऐसा काफिर अच्छे काम की तरफ ध्यान भी नहीं देता, उसका अमल भी तारीक होता है, वो जुल्मत में दाखिल होता है नंबर 3, एंड वो जुल्मत से निकलता है नंबर 4, और आखिरी क्यामत के दिन आग की तरफ जाते हुए इसका लौटना भी जुल्मत में होगा। ये है तय बतय अंधेरा, कि उसकी जिंदगी मुकम्मल तौर पर अंधेरों पर मबनी है। फिर इसी तरह अहले इल्म ने एक और इसके बारे में, इन तारीखियों के बारे में वजाहत की, कहते हैं कि अल्लाह तआला ने 3 तरह की जुल्मतें यहाँ बयान की हैं, समंदर की जुल्मत, और फिर उसके बाद अमवाज की, ये जो मोजे हैं उनकी तारीख, उनकी स्याही, और फिर बादलों की, क्योंकि जब बादल छा जाते हैं तो रोशनी रोशनी खत्म हो जाती है, जितने बादल करीब आते जाते हैं गरजते हैं, कभी कभी तो ऐसा होता है काली घटाएं छा जाती हैं। तो इस तरह से समंदर की जुल्मत है, अमवाज की जुल्मत है, और बादलों की जुल्मत है। तो काफिर की जिंदगी को 3 जुल्मतों में गिरफ्तार वो होता है,
पहली जुल्मत अकीदे की जुल्मत, उसका अकीदा ही नहीं होता, उसके पास तौहीद ही नहीं होती। दूसरी जुल्मत उसके कौल की जुल्मत, वो बातें भी जुल्मत वाली, तारीकी वाली, बातिल राहों वाली करता है। और तीसरी चीज अमल की जुल्मत। तो इससे मुराद कुछ लोगों ने इस तरह से भी कहा है कि इन जुल्मतों से मुराद दिल पर, आंखों पर और कानों पर पड़े हुए पर्दे हैं, जैसे सूरह बकरा में खत्म अल्लाह अला कुलूबिहिम व अला समईहिम व अला अबसारिहिम गिशावा, कि बंदा ऐसा होता है जिसको कुछ भी समझा दें, जिसको कुछ भी सुना दें, उसको नहीं फर्क पड़ता। हम अपने इर्द गिर्द ऐसे लोगों को देखते हैं ना, उनको बैठा कर जितना मर्जी समझाएं, जितना मर्जी उनको मोटिवेट करें, जैसे ही हम उठेंगे पहली तो बात है वो बातें नहीं सुनते। बात सुनेंगे तो जैसे कंधे उचका कर इस चीज को इग्नोर करना नहीं होता, बिल्कुल वैसे इग्नोर कर देते हैं, उस चीज को कोई इम्पोर्टेंस नहीं देते, ना उस चीज को अहम समझते हैं। और फिर अगर बात सुन भी ले तो उनके सर से गुजर जाती है। कभी कभी हम कहते हैं ना, हमारे हमें समझ ही नहीं आए, क्यों? क्योंकि हम समझना ही नहीं चाहते। तो जो खुद नहीं समझना चाहता, फिर अल्लाह उसको तौफीक भी नहीं देता। इसलिए इसलिए ऐसे रवैये से हमें पनाह मांगनी चाहिए। है तो ये काफिर की मिसाल, लेकिन अगर देखें अफसोस के साथ तो आज हम मुसलमान एग्जैक्ट इसकी बेहतरीन तस्वीर है कि हम लोगों को नेकी का शौक ही नहीं है, फस्तबिकुल खैरात की तरफ हमारे कदम बढ़ते ही नहीं है, हम आमाल में आगे बढ़ना ही नहीं चाहते। हमारी बातें हैं दुनिया परस्ती की, हमारी हमारा अमल है आसाइशों के लिए, हम कोशिशें मेहनतें कर रहे हैं। कल हमने कल्बे सलीम की बात की ना, तो हम कल्बे सलीम चाहते ही नहीं है, सुनते हैं लेकिन चाहते तो नहीं। अच्छा मैं ये गलत कर रही हूँ, तो कल्बे सलीम मोहब्बत होती है, नूर से मोहब्बत होती है, और उसे पता होता है कि रहना चाहता अंधेरों में, रहना चाहता है, नेकी की राहें खोलना नहीं चाहता, मसलन कुरान को खोलना नहीं चाहता, जैसे रोशनी नहीं है, ऊपर ऊपर से सुनता है, दिल से सुनता ही नहीं, वो तो अंधेरों में ही रहेगा। और उसकी मिसाल देखिए कितनी तरीकी वाली मिसाल दी गई है। तो हमारा हाल भी बिल्कुल ऐसा ही है कि हम लोग नेकी की तरफ कदमों को बढ़ाते हुए 100 दफा सोचते हैं कि कहीं ना नुकसान ना हो जाए। तो अल्लाह सुब्हान व तआला ऐसे बंदे के लिए कहते हैं कि जो बंदा खुद अपने लिए नूर नहीं चाहता, फिर अल्लाह भी ऐसे बंदे को नूर नहीं देता। जो खुद ही नहीं निकलना चाहता, जिसको जरूरत ही नहीं लाइट की, उसके घर फिर वो एक बंदा ना वो बिल पे नहीं करता, ठीक है, इलेक्ट्रिक और बिल उसको देने में टेंशन होती है, और वो ना किसी को कहता है कि जी हमारे घर लाइट का